चलिए बच्चों, आज आपको हम बर्ड नेम यानी कि पक्षियों के नाम बताते हैं। PARROT पैरेट, पैरेट मीन्स तोता। OWL आउल, आउल मीन्स उल्लू। HEN hen, hen मीन्स मुर्गी। PEACOCK पीकॉक, पीकॉक मीन्स मोर। PIGEON पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। CUCKOO कुक्कू, कुक्कू मीन्स कोयल। SPARROW स्पारो, स्पारो मीन्स गौरैया। CROW क्रो, क्रो मीन्स कौआ। DUCK डक, डक मीन्स बतख। BAT बैट, बैट मीन्स चमगादड़। चलिए बच्चों, अब आपको हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।